हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि आज की वीडियो में हम बात करने वाले ड्रिल मशीन की। उससे पहले लेट्स रोल द इंट्रो। हे गाइस, वेलकम टू माय न्यू वीडियो। तो दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं मकीता ब्रांड की ड्रिल मशीन की। तो दोस्तों हमारे पास है मकीता ब्रांड की ड्रिल मशीन जो मैंने अभी परचेस किया है, जो कि मेरे को 1800 रुपीज़ की पड़ी ऑफलाइन मार्केट से। तो दोस्तों, हम आज इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे, इसका रिव्यू करेंगे और देखेंगे इसकी पावर, इसकी टेस्टिंग, इसका सब कुछ देखने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो मैं आपको पहले बता दूँ, ये जो ड्रिल मशीन और ये सारे जो पावर टूल्स होते हैं काफ़ी डेंजरस होते हैं। तो फिर आप अपने पेरेंट्स या सुपरविज़न होता है उनके अंडर ही करना, वरना आपको चोट लग सकती है। तो दोस्तों, यहाँ पे हम देख सकते हैं, यहाँ पे इसका डब्बा, तो ये इसके बॉक्स में आती है ड्रिल मशीन। तो इस पर आप देख सकते हैं, इस पर लिखा हुआ है मकीटा और इसका मॉडल नंबर। तो यहाँ पे अब देखने में तो ऐसे दिखते हैं। हम इसको खोल के पूरा इसका ओवरव्यू देखेंगे। तो पहले हम इसका डब्बा अच्छे से देख लेते हैं, इस पर क्या क्या लिखा हुआ है। इस पर इसकी कंपनी का नाम लिखा हुआ है मकीता। और ये जो ड्रिल मशीन है 350 वाट की है, ठीक है, 350 वाट की। अगर आपको एज़ पर या नीड, मतलब आपको अगर ज़्यादा हैवी काम करना है तो आप ज़्यादा वाट की परचेज़ करो। मेरे लिए सफिशिएंट थी, इसलिए मैंने ये वाली ली है। और फिर हम इसको देखते हैं। इस पर देखो, आप सब लिखा हुआ है। ये इंडिया के बाहर भी मिलते हैं, इसलिए इसमें कुछ दूसरी लैंग्वेज में लिखा हुआ है। इस पर 10 mm लिखा हुआ है, जो कि इसका जो चक होता है, जहाँ पे हम इसकी बीट लगाते हैं। बीट मतलब जो ड्रिल करने के लिए जो उसका वो होता है, स्क्रू जैसा, उसका ये साइज़ है 10 mm। तो फिर मैं 10 mm वाली ली है, 13 mm वाली भी आती है। तो फिर चलो इसका जो डब्बा है उसको खोलते हैं। यहाँ पे इसकी टेप लगी हुई है, मैं इसकी टेप काट देता हूँ कैंची की मदद से। और इसका डब्बा जो है मेरे को काफ़ी अच्छा लगा क्योंकि सारे डब्बे ऑलमोस्ट स्क्वायर में आते हैं, इसका ये ऐसा अलग सा शेप है। और दोस्तों, आप देख सकते हो इसके अंदर मैंने इसको खोल दिया है और इसके अंदर हमें पैकिंग देखने को मिल जाती है अच्छी खासी। यहाँ पे इसका ऐसे इसकी प्रोटेक्शन के लिए कार्डबोर्ड का टुकड़ा रखा हुआ था। और ये LN की है, जो कि इसका ड्रिल टाइट करने के काम आती है। इसको भी हम बाद में देखेंगे अच्छे से। और ये रही हमारी ड्रिल मशीन, ये ड्रिल मशीन। तो इसकी पैकिंग काफ़ी ज़बरदस्त है। इसके साथ इसका वारंटी कार्ड भी आता है। और वारंटी कार्ड मैंने पहले ही हटा दिया था बॉक्स में से, मतलब खरीदते वक्त वो अलग से दे दिया था मेरे को। तो इसकी 6 मंथ की वारंटी मिलती है हमें। 6 मंथ की वारंटी मतलब 6 मंथ के अंदर अगर आपकी शॉर्ट सर्किट हो जाए या फिर ख़राब हो जाए तो आप इसको रिटर्न करवा सकते हो या फिर इसको रिपेयर करवा सकते हो, वो खुद करके देंगी। तो दोस्तों, हम देख सकते हैं हमारी ब्रांड न्यू जो ड्रिल मशीन है, इसका लुक काफ़ी अच्छा लग रहा है। मेरे को तो काफ़ी अच्छा लगा। आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं आपको ये ड्रिल मशीन का लुक कैसा लग रहा है। इसके LN की को भी खोल लेते हैं। और यहाँ पे मैं इसको खोल लेता हूँ कैंची की मदद से। इस पर भी टेप लगी हुई है, इसका जो पाउच हमें देखने को मिलता है। और इसमें बाकी कुछ नहीं दिया, जो एक्स्ट्रा बिट्स होती है वगैरह कुछ भी नहीं है इसमें। बस इतना से सामान है, एक ड्रिल मशीन और एक इसकी LN की है। और इसकी जो टाइट करने की भी बोल सकते हैं हम, इसको हम कस देते हैं, इससे ना कसा जाता है। तो अब ड्रिल मशीन पे देखते तो ओवरव्यू। तो इसकी जो वायर की क्वालिटी मेरे को काफ़ी अच्छी लगी, काफ़ी स्ट्रेची है। और साथ में साथ अगर आपको अच्छे से काम करना है तो काफ़ी अच्छा स्ट्रेचेबल वायर है इसका। और इसका कलर भी काफ़ी ज़्यादा चार्मिंग है। और आप देख सकते हो इसका वेट भी काफ़ी अच्छा खासा वेट है, तो फिर आप ज़्यादा प्रेशर अप्लाई कर पाओगे एक बार में। और इसमें आपको बटन्स देखने को मिल जाते हैं साइड में, छोटे से जगह है जहाँ से इसकी हवा या एयर वेंटिलेशन के लिए वो। और यहाँ पे इसका हमें 10 mm का ड्रिल चक देखने को मिल जाता है। तो इसको जब हम अगर आपने पहले नहीं काम किया ड्रिल मशीन के साथ, तो हम इसका जो चक है ना, इसको घुमाते हैं तो बीच में हम कुछ भी लिख सकते हैं। तो इसमें इसकी स्पेसिफिकेशंस लिखा हुआ है, यहाँ पे आप देख सकते हैं 350 वाट है और वगैरह वगैरह लिखा हुआ है। इसका मॉडल नंबर और 10 mm लिखा हुआ है। तो ये काफ़ी अच्छी लग रही है मेरे को। इसका लुक भी काफ़ी अच्छा लगा, जैसे ड्रिल करने के लिए बनी हो। और काफ़ी अच्छा लग रहा है इसका। इसके साथ में इसका जो साइड में रबड़ का जो पाउच जैसा है, इसमें आप इसकी की अटका सकते हो, ये भी काफ़ी अच्छा है। हर बार घूम जाती है लोगों की। और फिर इसका जो ये ड्रिल मशीन का जो लुक है वो काफ़ी अच्छा है। इसके बटन्स पे आ जाते हैं। तो इसका जो ये बड़ा सा आप देख सकते हो, ये मेन बटन है जिसको मैं अभी प्रेस कर रहा हूँ। इससे आप स्पीड कंट्रोल करोगे, धीरे धीरे दबाओगे, धीरे धीरे स्पीड बढ़ेगी। और साथ में जो ये इसके साथ ये जो एक और एक बटन है, इसको इधर स्विच करोगे तो इधर रिवर्स और एंटी क्लॉकवाइज और क्लॉकवाइज घूमने के लिए वो लगा हुआ है। आप इस पर देख सकते हो एरोस दिए गए हैं ताकि आप अच्छे से इसको यूज़ कर पाओ।
इसमें सब अच्छे से बताया गया है पहले से, इसमें सारे इंस्ट्रक्शन है। इसका कोई मैनुअल नहीं आता क्योंकि इसको यूज़ करना काफ़ी ईजी है। और आप इसको ऐसे घुमाओगे तो फिर देखा आपने वो टाइट करने के लिए और लूज़ करने के लिए अंदर आप देख सकते हो। तो ये जो तीन ये जो आप देख सकते हो स्टील के रॉड्स, ये हमारी जो ड्रिल बिट है इसको पकड़ लेता है और इसको अच्छे से टाइट करना। या आप हर बार नोटिस रखना कि आप हर बार जो अपना ड्रिल बिट है उसको अच्छे से टाइट करें, क्योंकि अक्सर इसका प्रेशर इतना ज़्यादा होता है कि जो ड्रिल बिट है वो हमेशा लूज़ रह जाती है और वो निकल जाती है घूमती घूमती, और उससे आपको चोट भी लग सकती है। इसलिए आप हमेशा याद रखना कि आप इसको अच्छे से टाइट करो और सारे सेफ्टी जो इक्विपमेंट्स है उसको पहन के इसको यूज़ करो, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा खतरनाक है, ये हर बार उछल जाती है। तो हम इसकी टेस्टिंग भी करेंगे। तो मेरे पास आप देख सकते हो ड्रिल बिट है, अभी के लिए मेरे पास एक ही बिट है। मैं इसके और लाऊंगा मार्केट में से अटैचमेंट, पर अभी मेरे पास सिर्फ यही है क्योंकि मैंने अभी ये रिसेंटली खरीदी थी, इसलिए मेरे पास और कुछ नहीं है। तो फिर हम इसको लगा देते हैं। तो आप देख सकते हो मैं इसको लगा रहा हूँ, इसके अंदर इसको बस हमें घुमा देना है, अच्छे से घुमा देना है। और फिर बाज़ार में और भी अलग अलग कंपनियों की मिलती है ड्रिल मशीन, पर मैंने ये वाली ली, मेरे को सबसे अच्छी बेस्ट प्राइस में मिल रही थी और साथ ही साथ इसकी ड्यूरेबिलिटी भी अच्छी लग रही थी, इसकी क्वालिटी भी जो है अच्छी लग रही थी। आप अपने हिसाब से ले सकते हैं, मैं तो इसका रिव्यू कर रहा हूँ। और साथ में देखो आपको ऐसे इसको कस देना, मतलब इसको अच्छे से कस देना, जोर लगा के पूरा इसको जितना हो सके उतना कस दीजिए, क्योंकि जितना टाइट रहेगा उतना आपके लिए भी सेफ रहेगा और आपका काम भी आसानी से हो जाएगा बिना किसी चूक के। तो फिर मैं इसको अच्छे से कस देता हूँ, फिर हम इसकी टेस्टिंग करेंगे। मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में भी एक क्लिप डाली थी जिसमें हमने प्लाईवुड जो है कम से कम 1 सेंटीमीटर मोटे प्लाईवुड में छेद किया था, और सही बोले तो प्लाईवुड काफ़ी ज़्यादा कड़क था, पर इसने 2 सेकंड में इसमें छेद कर दिया था। तो हम इसकी टेस्टिंग करके देखें। आपने देखो मैंने स्क्रू लगा दिया है, स्विच लगा दिया मतलब, तो अभी उस तरफ घूम रही है, आप देख सकते हो अभी उस तरफ घूम रही है एलन की तरफ। और फिर मैं इसका जो इसके नीचे जो नॉब है उसको मैं इसको टर्न कर देता हूँ। आप देख सकते हो मैं इसको स्विच कर रहा हूँ, मैंने स्विच कर दिया। आप देखना ये दूसरी एंटी क्लॉकवाइज घूमेगी, अब ये लेफ़्ट की तरफ घूम रही है। तो ऐसे आप भी अपना स्विच कर सकते हो, जैसे अभी इसमें स्क्रू ड्राइवर लगा सकते हो, जो हमारा अटैचेबल स्क्रू ड्राइवर होता है उसको लगा के भी कर सकते हो। तो फिर यहाँ पे मेरी ड्रिल बिट, अभी चलो हम इसकी टेस्टिंग हमारे पास प्लाईवुड है, चलो इसमें छेद करते हैं और मैं ज़रा चुप हो जाता हूँ, आप आवाज़ सुनिए। और कर दो। तो गाइस आपने देखा इसने काफ़ी अच्छा होल कर दिया हमारे प्लाईवुड में। जो प्लाईवुड होता है अक्सर चटक जाता है, पर इसमें ये नहीं चटका और काफ़ी अच्छा होल कर दिया। आप प्लाईवुड की मोटाई देख सकते हो कितना मोटा प्लाईवुड था, फिर भी इसने आसानी से छेद कर दिया। कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना आपको वीडियो कैसी लगी, और अगर आपको ये ड्रिल मशीन चाहिए तो मैं डिस्क्रिप्शन में इसका बाय लिंक डाल दूँगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग, टेक केयर, मीट यू सून, स्टे ट्यून्ड।